اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، ہم فوریکس کی ٹریننگ، میں آپ کو فوریکس کی ٹریننگ کرا رہا ہوں اور بالکل فری فوریکس کی ٹریننگ کرا رہا ہوں، تو اس کو ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ جیسے کہ ہم نے پہلے شروع میں بیسکس اور سب کچھ پڑھا، اس کے بعد ابھی جو ہمارا پریویس لیکچر تھا وہ ہم نے سپورٹ اینڈ ریزسٹنس کے بارے میں پڑھا۔ تو دوستوں، ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ آگے کیا پڑھتے ہیں، ہم سپورٹ اور ریزسٹنس کو بھی کنٹینیو کرتے ہیں اور اس کے ریلیٹڈ ہی کچھ پڑھتے ہیں۔ تو آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے ٹرینڈ لائن۔ تو اس کو پڑھنے سے پہلے دوستوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ فوریکس کے اندر یا جس مارکیٹ میں ہم نے کام کرنا ہے، اس وہ کتنے طریقوں سے موو کرتی ہے۔ تو دوستوں، جس مارکیٹ میں ہم نے کام کرنا ہے یعنی فوریکس کے اندر، بیسیکلی اس کا بیہیویئر کیا ہے، میں آپ کو پہلے وہ بتاتا ہوں، آگے پھر ہم کنٹینیو کرتے ہیں۔ تو دوستوں دیکھیں، جو ہماری مارکیٹ ہے وہ یا تو اوپر کی طرف جاتی ہے، لیکن اوپر کی طرف ایسے نہیں جاتی یا نیچے کی طرف ایسے نہیں آتی، بلکہ جب وہ اوپر کی طرف جاتی ہے تو وہ ایسے ایسے کرتی جاتی ہے، ایسے ایسے اس طرح، اور اگر وہ نیچے کی طرف آتی ہے تو وہ اس طرح جاتی ہے۔ یہ ہو گئے اس مارکیٹ کے موو کرنے کے دو طریقے، یعنی کہ آپ اوپر کی طرف موو کرتی ہے یا نیچے کی طرف موو کرتی ہے، یا پھر وہ ایک جگہ ہی موو کرتی رہتی ہے، ایسے اوپر نیچے اوپر نیچے اوپر نیچے۔ تو دوستو، ہم فوریکس کی زبان میں جو یہ اوپر کی طرف موو کرتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں اپ ٹرینڈ، یعنی یہ مارکیٹ ابھی اپ ٹرینڈ میں موو کر رہی ہے، اور اگر وہ نیچے کی طرف موو کرتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ مارکیٹ ابھی ڈاؤن ٹرینڈ میں ہے، اور اگر وہ اس طرح سیدھا موو کر رہی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ مارکیٹ ابھی سائیڈ وے میں ہے، یعنی مارکیٹ ابھی سائیڈ وے ٹرینڈ میں ہے۔ تو دوستوں، اس چیز کو دیکھنے کے لیے، اس کی پہچان کرنے کے لیے کہ مارکیٹ ابھی کون سے ٹرینڈ میں ہے، ہم جو چیز یوز کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں ٹرینڈ لائن۔ یعنی یہ مارکیٹ ابھی بائی ٹرینڈ میں ہے، میں اس کے نیچے ایک لائن لگا دوں گا تو مجھے پتا چل جائے گا کہ مارکیٹ بیسیکلی بار بار اس لائن کو ٹچ کر رہی ہے، ٹھپے کھا رہی ہے، لیکن جا اوپر ہی رہی ہے، آتی ہے پھر اس لائن کو ٹچ کرتی ہے، پھر اوپر جاتی ہے، پھر اس کو ٹچ کرتی ہے، لیکن اس کا بیسیکلی یہ اس کا جو ابھی جو موو کر رہی ہے یہ جا اوپر ہی رہی ہے۔ تو یہ ایک ٹرینڈ لائن، یہ جو ہم لائن لگائی ہے، اس سے مجھے پتا چل گیا ہے کہ مارکیٹ اوپر جا رہی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ٹرینڈ لائن، اور یہ لائن ہمیں مارکیٹ کا ٹرینڈ بتاتی ہے کہ مارکیٹ ابھی اوپر جا رہی ہے یا نیچے۔ جسٹ لائک میں ادھر ایک لائن لگا دیتا ہوں، دیکھیں پہلے مارکیٹ زگ زیگ زگ زیگ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن جب یہ ٹرینڈ ایک لائن لگ گئی ہے تو آپ کو آرام سے پتا چل گیا ہے کہ مارکیٹ کا بیسیکلی اب ٹرینڈ ڈاؤن ہے، مارکیٹ آ ڈاؤن رہی ہے، ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ ایسی ہنسی مزاح کر رہی ہے، کبھی ادھر چلی جاتی ہے کبھی ادھر، لیکن وہ آ نیچے رہی ہے۔ تو جو آج میں نے آپ کو پڑھانا ہے وہ ہے ٹرینڈ لائن، اور ٹرینڈ لائن کیا کرتی ہے، ہمارے مارکیٹ کے ٹرینڈ کو ظاہر کرتی ہے۔ تو آپ کو یہ پتا چل گیا، اور اس چیز کو آپ اپنے نوٹس میں لکھ لیں، نوٹس بنا لیں، کہ جو ہماری فوریکس کی مارکیٹ ہے وہ تین طرح سے موو کرتی ہے، بائی ٹرینڈ میں موو کرتی ہے، یا ڈاؤن ٹرینڈ میں موو کرتی ہے، یا پھر وہ سائیڈ وے ٹرینڈ میں موو کرتی ہے۔ تو دوستوں، تو میں نے کیا آپ کو بتایا، یہ ایک ریئل چارٹ کی ایگزامپل ہے۔ دیکھیں مارکیٹ پہلے اوپر گئی، یعنی یہ ایک مارکیٹ نے بائی ٹرینڈ میں موو کیا، پھر مارکیٹ اس کے بعد میں ذرا آپ کو واضح کر دیتا ہوں، یہ دیکھیں پہلے مارکیٹ یہ اوپر گئی تو اس کو ہم کہیں گے کہ مارکیٹ ابھی بائی ٹرینڈ میں، مارکیٹ نیچے آئی ہم کہیں گے کہ مارکیٹ ڈاؤن ٹرینڈ میں، پھر مارکیٹ اوپر گئی تو ہم کہیں گے کہ مارکیٹ بلش ٹرینڈ میں ہے یا بائی۔ اچھا، اوپر کے ٹرینڈ کو فزیکلی ہم بلش کہتے ہیں، اور جب مارکیٹ نیچے آتی ہے تو ہم اسے بیرش کہتے ہیں فوریکس کی زبان میں۔ پھر نیچے آئی تو ہم کہیں گے کہ مارکیٹ ابھی بیرش ٹرینڈ میں، پھر اوپر گئی تو ہم کہیں گے مارکیٹ ابھی بلش ٹرینڈ میں۔ لیکن یہاں پہ دیکھیں دوستوں، مارکیٹ نہ اوپر جا رہی ہے نہ نیچے، ایک ہی جگہ پہ ٹھپے کھا رہی ہے، تو ہم اس کو کہیں گے کہ مارکیٹ ابھی سائیڈ وے ٹرینڈ میں ہے۔
तो दोस्तों ये चीज आपने हमेशा याद रखनी है कि आपने मार्केट के ट्रेंड को पहचानना है कि मार्केट बेसिकली अभी हमारे साथ कर क्या रही है, मार्केट जाना कहाँ चाह रही है। ऊपर नीचे तो ये यहां से देखिए, ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रही है, लेकिन ये हमने समझना है कि ये जाना कहाँ चाह रही है। बेसिकली इसका इस टाइम ट्रेंड क्या है, जब तक ये आपकी ट्रेंड लाइन को तोड़ती नहीं है, आपने ये ही समझना है कि मार्केट नीचे ही जाना चाह रही है। ये देखें, यहाँ पे इसने आपकी ट्रेंड लाइन को तोड़ दिया, तो यहाँ पे आप समझना शुरू कर दें कि मार्केट अब ऊपर जाना चाह रही है। इसमें आगे आपको बहुत डिटेल में काफी पढ़ाया जाएगा, लेकिन आसान अल्फाज में आप यही समझिए कि जो ट्रेंड लाइन होती है वो हमारे हमें ट्रेंड बताती है कि मार्केट का इस टाइम अभी ट्रेंड क्या है और मार्केट किधर जाना चाह रही है। देखें दोस्तों, ये मार्केट की एक लाइव एग्जांपल है, और यहाँ पे जैसे मैंने आपको कहा था, अगर ये जो नीचे लाइन लगी हुई है इसको आप भूल जाएं तो आपको खास समझ नहीं आ रही, मार्केट ऊपर गई है फिर नीचे गई है फिर ऊपर गई है नीचे गई है फिर ऊपर। लेकिन हमने इसके नीचे एक लाइन खींच दी है जिससे हमें बड़ी आसानी से पता चल रहा है कि मार्केट का बेसिकली अभी ट्रेंड बुलिश का है, मार्केट ने अभी ऊपर जाना है। ये और बात है कि मार्केट हमें जो है ना वो धोखा दे रही है, हमारे साथ चालाकियां कर रही है, हमें मैनिपुलेट कर रही है। मार्केट ऊपर जाती है फिर थोड़ा नीचे आ जाती है, जब हम कहते हैं जी अब तो नीचे आ रही है, हम सेल की एंट्री करते हैं तो ये फिर ऊपर चली जाती है। और हमारे बहुत सारे भाई कहते हैं कि जी ओ ये क्या हो गया, हमने तो सेल की एंट्री लगाई थी, मार्केट ऊपर जाना शुरू होगी, देखिए अब ऊपर जा रही है, कहते हैं जी ठीक है जी अब तो ये ऊपर जाएगी, जब बाई की एंट्री लगाते हैं मार्केट फिर नीचे आना शुरू हो जाती है। तो दोस्तों मैंने आपको पीछे सपोर्ट और रेजिस्टेंस पढ़ाई, तो जो हमारी ये ट्रेंड लाइन है ये भी बेसिकली हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का किरदार अदा करती हुई नजर आ रही है, और हमने इसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस का किरदार लेना भी है, यानी काम लेना है सपोर्ट और रेजिस्टेंस का। देखें ये लाइन हमने खींची, अभी आप और एक लाइन हम यहां से ये खींच लेते हैं, ठीक है। तो देखें मार्केट नीचे आई, मार्केट ने इसी ट्रेंड लाइन से सपोर्ट ली, मार्केट ऊपर चली गई। मार्केट ने जब ये पॉइंट बनाया तब तक हमारी ये ऊपर वाली लाइन हमने नहीं खींची हुई थी, ठीक है। भैया आप इस लाइन को थोड़ा सा यहां से ऐसे बना लें, ठीक है। सॉरी इसको जो है ना थोड़ा सा आप ऐसे कर लें, ठीक है, ये ऐसे करके। तो हमने बेसिकली इस पॉइंट को और इस पॉइंट को देख के अभी लाइन खींची है, ठीक है, इन दो पॉइंट को, ये अभी पॉइंट नहीं बना था, ठीक है। तो मार्केट ने यहां से सपोर्ट ली, तो हम समझ गए कि मार्केट अब ऊपर जाएगी, मार्केट ऊपर चली गई, मार्केट यहाँ पे आई। जैसे कि मैंने आपको पीछे ये पढ़ा चुका हूं कि कोई सपोर्ट और रेजिस्टेंस का खास जोन नहीं होता, खास नंबरिंग नहीं होती, एक वैल्यू नहीं होती, बल्कि वो एक जोन की शक्ल में होती है। तो मार्केट यहां से आके इसने फिर रेजिस्टेंस ली, जब इसने ये कैंडल बनाई रेड वाली तो हम समझिए कि मार्केट ने यहां से रेजिस्टेंस ले ली। कैसे समझे ये जब आगे आपको पढ़ाऊंगा तो और भी बहुत सारी चीजें आप समझ जाएंगे। मार्केट नीचे आई, देखिए फिर उसी पॉइंट से मार्केट ने सपोर्ट ले ली, मार्केट नीचे आने के बाद मार्केट उसी लाइन से जो ट्रेंड लाइन है उससे मार्केट ने सपोर्ट ले ली, यानी ये ट्रेंड लाइन अभी हमारी सपोर्ट का भी किरदार अदा कर रही है। मार्केट यहां से फिर ऊपर चली गई, और मार्केट ने देखें जो आपने पहले दो पॉइंट को मिला के लाइन लगाई थी उसी लाइन के एग्जैक्ट जाके मार्केट ने यहां से फिर रेजिस्टेंस ले ली, तो मार्केट फिर नीचे आ गई, फिर उसी पॉइंट के करीब से मार्केट ने सपोर्ट ली, ऊपर गई, मार्केट फिर नीचे आई और फिर यहां से दोबारा सपोर्ट ली, और अभी ऊपर जा रही है। अभी इसको ऊपर जाना चाहिए यहां से, या इसको ब्रेक कर जाएगी या यहां से सपोर्ट ले लेगी। तो दोस्तों आपने इस चीज का, इस ट्रेंड लाइन को एक तो आपने इस्तेमाल करना है कि मार्केट का ट्रेंड पहचानने के लिए, दूसरा इस ट्रेंड लाइन को आपने एज ए सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी इस्तेमाल करना है कि मार्केट जब भी जहां भी आपकी ट्रेंड लाइन बन रही है आपने लगानी है, और देखना है कि मार्केट जब आपकी ट्रेंड लाइन पे आती है तो इसको ब्रेक करती है तो आपको सेल का सिग्नल मिल सकता है। अगर इसको मार्केट ब्रेक नहीं करती और मार्केट इसे सपोर्ट ले लेती है तो आपको बहुत प्यारा एक जो है ना बुलिश का सिग्नल मिल सकता है भाई का। इन चीजों का भी ख्याल करना है दोस्तों आपने। देखें जैसे मैं पीछे आपको पढ़ा रहा था कि मार्केट सपोर्ट और रेजिस्टेंस का किरदार भी ट्रेंड लाइन अदा करती है,
और हम ट्रेंड लाइन को देख के कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब इस चीज के बारे में मैं थोड़ा सा जो है ना आपको थोड़ा सा एक हिंट देना चाहता हूँ कि इसको भी आप अपनी ट्रेडिंग बेहतर बनाने के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखें ये दोस्तों, ये आपके सामने एक चार्ट की मिसाल है मार्केट, यहां से इसने सपोर्ट ली, मार्केट ने इस पॉइंट से सपोर्ट ली, आपने आपकी ट्रेंड लाइन ड्रा नहीं हुई, मार्केट ऊपर गई, दोबारा मार्केट ने जब यहां से सपोर्ट ली आपने यहां से एक ट्रेंड लाइन खींच ली, एक ट्रेंड लाइन खींच ली, ठीक है। आप अभी इंतजार कर रहे हो कि मार्केट कब दोबारा इस ट्रेंड लाइन पे आए ताकि मुझे एंट्री मिले, या इसको ब्रेक कर जाए या इसे ऊपर जाए। मार्केट ऊपर गई, मार्केट दोबारा इसी ट्रेंड लाइन को आके मार्केट ने टच किया, अभी आप यहाँ पे इंतजार कर रहे हो या इसको ब्रेक कर जाए या इसे दोबारा रिपेल करे और मार्केट ऊपर जाना शुरू हो जाए। तो मार्केट ने ऐसे ही किया, यहां से मार्केट ने सपोर्ट ली, आपको एक बहुत प्यारा सिग्नल मिला, आपने यहां से बुलिश की बाय की ट्रेड ली, और जो आपका ट्रेंड लाइन को देखते हुए नेक्स्ट टीपी होना चाहिए था वो क्या होना चाहिए था, अब पीछे से मार्केट नजर नहीं आ रही, अगर आ रही होती फर्ज करे मार्केट यहां पे थी तो आपने यहां से एक और लाइन खींचनी थी, तो जो आपका टीपी होना चाहिए था वो इस पॉइंट पे था। हो सकता है यहां से कोई और भी आपको रेजिस्टेंस सपोर्ट नजर आ जाए, वो चीजें आगे आपको पढ़ाई जाएंगी। बेसिकली अभी ऊपर वाली लाइन को आप छोड़ दें, कंफ्यूज ना हो आप। तो आपने यहां से एक आपको सपोर्ट मिली, आपने बाई की ट्रेड ली, नेक्स्ट अपने सपोर्ट रेजिस्टेंस को देखते हुए आपने अपना टीपी सेट किया और आप मार्केट से आउट हो गए। अब फिर आप इंतजार करना शुरू हो गए हो कि मार्केट कब आके आपकी इस ट्रेंड लाइन जो आपके सपोर्ट का किरदार अदा कर रही है इसको टच करे तो आपको कोई सिग्नल दे, या इसको ब्रेक कर जाए या यहां से दोबारा इसको सपोर्ट ले। तो मार्केट आई, इसी के ऊपर घूमना शुरू हो गई, आप इंतजार करते रहे इंतजार करते रहे इंतजार करते रहे। तो अगर आप इसको एक डेली का चार्ट समझ लें तो आप एक दो तीन चार पांच छह सात दिन इंतजार करते रहे, सात दिन के बाद मार्केट ने आपको एक सिग्नल दिया और इस लाइन को ब्रेक किया मार्केट ने, आपने यहां से एक सेल की एंट्री ली और आपने अपना जो नेक्स्ट आपने अपना टीपी रखा वो आपका टीपी यहां पे बनना चाहिए था और आपने यहां पे आराम से मार्केट से अपना प्रॉफिट उठा लिया। तो इससे हमें क्या समझ आता है, इससे हमें समझ ये आता है कि जो हमारी ट्रेंड लाइन है वो हमारी सपोर्ट और रेजिस्टेंस का किरदार भी अदा करती है। तो हमने ट्रेंड लाइन को एक तो अपना ट्रेंड पहचानने के लिए यूज करना है कि अभी हमारी मार्केट का ट्रेंड कौन सा है, बुलिश है या बीरिश है। जब हम ये पहचान लेंगे तो फिर इसी ट्रेंड लाइन को हमने एज ए सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी जब तक मार्केट इससे टकरा के बार बार ऊपर उठ रही है तो हम इसको एज ए सपोर्ट इस्तेमाल करेंगे। जब मार्केट, अब ये मैं अभी बुलिश ट्रेंड की बात कर रहा हूँ, जब मार्केट इसको ब्रेक कर जाएगी और हमें कोई अच्छा सिग्नल देगी तो हम इसे सेल की एंट्री भी ले सकते हैं। अगर फर्ज करें यहाँ पे हम हमारा अभी यहाँ से डाउन ट्रेंड शुरू हो गया, ये एक डाउन ट्रेंड शुरू हो गया, ये अगर मैं कहता हूं कि मार्केट यहां से आती है और इसको ब्रेक कर जाती है और मुझे कोई अच्छा सिग्नल देती है तो फिर मैं यहां से बुलिश की एंट्री भी ले सकता हूं। तो ये है दोस्तों ट्रेंड लाइन। हम अभी इस ट्रेंड लाइन की मुझे उम्मीद है आपको काफी अच्छी तरह समझ आ गई होगी और आगे अपनी ट्रेडिंग में आप इंशाल्लाह इससे काफी फायदा भी उठाएंगे। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं इस ट्रेंड लाइन के बारे में, कोशिश करते हैं अपने रियल चार्ट के ऊपर जाके आपको मैं जो है ना कुछ समझाना चाहता हूं, समझाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों ये हमारा एक रियल चार्ट आ गया, ठीक है, ये जीबीपी कैड का एक चार्ट हमारे सामने आ गया डेली का। तो मैं अभी आपको ट्रेंड लाइन इसके ऊपर ड्रा करके दिखाता हूं और दिखाता हूं कि ट्रेंड लाइन कैसे हमें बता रही है कि मार्केट की सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में, और ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर हम देखना चाहें तो मार्केट से यहां पर एंट्री हम कैसे कोई ले सकते थे। दोस्तों जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, आपको बार बार कह रहा हूं, आपने अपनी नोटबुक बनानी है, उसके अंदर ये पॉइंट लिखने हैं। ये पॉइंट आप लिखेंगे नहीं, जेनशीन नहीं करेंगे तो आपको भूल जाएंगे, फिर इनका कोई फायदा नहीं आपको बताने का। दोस्तों देखें ये मार्केट यहां से ऊपर गई, यहां गई मार्केट,
और ये हमारी एक ट्रेंड लाइन लग गई। ठीक है, जब मार्केट यहां पे आई दोबारा और यहां से ऊपर उठी तो ये मैंने यहां पे एक ट्रेंड लाइन लगा ली। फिर मैं इंतजार करता रहा कि मार्केट दोबारा काबिज के ऊपर आए और मुझे कोई सिग्नल दे। मार्केट दोबारा इसके नजदीक आई, मार्केट ने कोई सिग्नल दिया तो मैंने यहां से अगर बाई की ट्रेड ली तो मेरी मार्केट ये ऊपर चली गई। ठीक है, फर्ज करें अगर अच्छा सिग्नल नहीं मिला तो आपको एंट्री लेने की जरूरत नहीं है, वो आगे आपको पता चलेगा क्या सिग्नल होते हैं, क्या क्या चीजें होती हैं। तो देखें, अभी मैं बेसिकली जो बात करना चाहता हूँ कि मार्केट दोबारा नीचे आई और इसने मेरी ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया। जब इसने ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया और मेरी कैंडल ब्रेक करके नीचे क्लोज हो गई तो मुझे यहाँ पे एक सेल की एंट्री मिली। मैंने यहाँ पे मार्केट को सेल किया तो देखें मार्केट कितना नीचे आई है। यहां से सेल करूं तो स्पोर्ट और रेजिस्टेंस को देखते हुए अगर मैं अपना टीपी फिट करूं तो मेरा टीपी यहां पे आना चाहिए। देख लें, मैं गलत तो नहीं कह रहा। यहां से अगर सेल करूं तो मेरा टीपी जो है वो इस पॉइंट पे होना चाहिए। स्पोर्ट और रेजिस्टेंस को देखते हुए बता रहा हूं, अभी मैंने आपको सिर्फ स्पोर्ट और रेजिस्टेंस बताया तो उसी के ऊपर बात कर रहा हूं। तो मार्केट ने मेरा टीपी हिट किया है अगर मैं सिर्फ स्पॉट और रेजिस्टेंस को देख के भी टीपी फिट करूं तो। ठीक है, और फिर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया, उसके बाद मेरा यहाँ पे एक स्पोर्ट आ रही है तो मार्केट स्पोर्ट से मार्केट ने दोबारा स्पोर्ट ले ली। यहाँ पे अगर आपको कोई सिग्नल मिलता है आप बुलिश की ट्रेड ले सकते हैं, नहीं मिलता आप छोड़ दें, दोबारा वेट करें। अभी मार्केट ने एक यहाँ पे भी मार्केट ने एक रेजिस्टेंस बना ली है। देखे मार्केट दोबारा आई, उसी पॉइंट पे आई और वहां से मार्केट ने रेजिस्टेंस ली। मार्केट दोबारा उसी पॉइंट पे आई और मार्केट ने आपकी स्पोर्ट को ब्रेक कर दिया। यहां से आप फिर अगर सेल की एंट्री लेते हैं तो आपका नेक्स्ट जो टीपी होगा वो इस लेवल पे होगा, क्योंकि यहां पे के ऊपर थोड़ा सा सॉरी टेढ़ी लाइन लग गई है। अभी आई थिंक ठीक है, तो आपका टीपी यहाँ पे होना चाहिए इस जगह पे, बल्कि इससे भी थोड़ा सा पहले जो मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ इस लेवल पे होना चाहिए। तो मार्केट आपने यहां से एंट्री ली, मार्केट ने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 दिनों के बाद जाके 10 दिनों के बाद 10 दिनों के बाद जाके आपका टीपी हिट किया। मैंने दिनों पे क्यों इतना जोर दिया है कि जब आपने कोई ट्रेड लगा लेनी है तो आपने ट्रेड लगाने से पहले सोचना है मेरे भाई, फिर या तो आपका टीपी हिट होना चाहिए या आपका एसएल हिट होना चाहिए। फिर आपने ऐसे नहीं करना कि भाई मेरी ये अभी इधर जो टीपी है तो मैं इसको खींच के इधर ले जाऊं ना, या ये नहीं करना कि अगर मार्केट आपके रिवर्स मूव हो गई है यहाँ पे आपका एसएल लगा हुआ है तो जी नहीं, मैं अभी अभी मार्केट फर्ज करें मेरी नीचे नहीं आती, रिवर्स मूव करना शुरू हो जाती है, यहाँ पहुंच गई है तो मैं अभी एसएल को उठा के यहाँ लगा दूं ना, ऐसे नहीं करना आपने। आपने अपने रूल्स पे पक्का रहना है, ये आपको आगे बताया जाएगा एसएल कैसे लगाना है, टीपी कैसे लगाना है। तो स्पोर्ट और रेजिस्टेंस के हवाले से तो आपको पहले बताया भी जा चुका है। तो दोस्तों देखें, ये अभी तक मैंने आपको सिर्फ स्पोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन बताई है, पढ़ाई है, और उसमें मैंने आपको साबित करने की कोशिश की अपनी तरफ से। अभी रियल चार्ट के ऊपर भी ये एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ कि आपने स्पोर्ट और रेजिस्टेंस को देखते हुए कैसे ट्रेडिंग करनी है, कैसे आपने स्पोर्ट और रेजिस्टेंस को अपनी लाइफ में सॉरी अपनी लाइव ट्रेडिंग में इससे आपने कैसे कामयाब होना है इन चीजों को देखते हुए। दोस्तों जो ये मार्केट है ना, ये आपको कदम कदम पे बता रही होती है कि मैं कैसे चलना चाहती हूँ, मैं कैसे चलना चाहती हूँ, मैं कैसे चलना चाहती हूँ। लेकिन हम लोग बार बार इसे धोखा खा रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि इस मार्केट को चलाने वाले जो है ना भाई, वो बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत गेमे हैं इसके अंदर। ठीक है, हमने इस मार्केट से फायदा उठाना है, लेकिन वो कहते हैं ना कि कांटों पे चलना है लेकिन फूंक फूंक के। तो भाई मार्केट में एंट्री लो, बहुत सेव हो के, बहुत जहां पे कोई आपको ना बचत नजर आ रहा हो, सारे पॉइंट जो जो आपको ए बी सी डी ई एफ जितने पॉइंट मैं बताऊंगा एंट्री लेने के लिए, जहां पे आपके वो सारे पॉइंट, कम से कम अगर 10 पॉइंट है तो 4 पॉइंट तो फिलफुल होने चाहिए, 5 पॉइंट सॉरी 10 पॉइंट है तो 7 पॉइंट फिलफुल होने चाहिए, किसी एंट्री के लिए 5 पॉइंट है तो 4 पॉइंट फिलफुल होने चाहिए, तो तब आपने एंट्री लेनी है, नहीं तो नहीं लेनी। भाई ये मार्केट यहाँ ही खड़ी है, कहीं भागी नहीं जा रही। तो दोस्तों ये थी ट्रेंड लाइन। चलें एक ट्रेंड लाइन में आपको और ड्रा करके दिखाता हूं।
ये मार्केट ने एक ये हाई बनाया, दूसरा मार्केट ने ये हाई बनाया, तो मेरी ट्रेंड लाइन अभी लग सकती है। सॉरी, मार्केट ने ये हाई बनाया, फिर मार्केट ने ये हाई बनाया, मैंने ट्रेंड लाइन खींच ली। अब मैं मार्केट यहां से नीचे आई, मार्केट फर्ज करो यहां पे खड़ी है, मेरी ट्रेंड लाइन लगी, मैं इंतजार कर रहा हूँ मार्केट दोबारा कब जाके ट्रेंड लाइन को टच करती है। तो मार्केट यहां से ऊपर गई और ट्रेंड लाइन के नजदीक गई और मार्केट ने यहां पे मुझे कोई सेल का सिग्नल दे दिया फर्ज करें। तो मैं यहां से सेल की एंट्री लेता हूँ, ठीक है, और मेरा नेक्स्ट टीपी किधर होना चाहिए? स्पोर्ट रेजिस्टेंस को देखते हुए मेरा टीपी इधर होना चाहिए। ठीक हो गया, तो मार्केट ने मेरी सपोर्ट पे आई और यहां से फिर सपोर्ट ले ली, मार्केट ऊपर गई और मेरी ट्रेंड लाइन को मार्केट ने ब्रेक कर दिया। अब यहां पे मुझे कोई एंट्री नहीं मिल रही, मार्केट साइडवे हो गई है। दोस्तों एक बहुत पते की बात बताने लगा हूं कि जब मार्केट साइडवे हो आपने मार्केट में एंट्री नहीं लेनी। जब मार्केट किसी ट्रेंड के अंदर ना हो, यानी मार्केट का ट्रेंड बुलिश या बीरिश ना हो, मार्केट साइडवे ट्रेंड में हो, तो आपने एंट्री नहीं लेनी। उसमें बहुत ज्यादा चांस होते हैं कि आप पैसा लेट हो जाएगा या मार्केट आपको धोखा दे जाएगी। तो जब तक मार्केट का आपको कोई कंटिन्यू ट्रेंड ना पता चले, मार्केट बुलिश में है, बीरिश में है, किधर है, आपने मार्केट में एंट्री नहीं लेनी। जस्ट लाइक यही समझ लें, अभी ये मार्केट, ये कौन सा पेयर है, जीबीपी कैट, इसके अंदर मार्केट ने अभी पिछले, ये डेली का चार्ट है, तो मार्केट पिछले, ये सिर्फ यहां से ही देख लें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 दिनों से मार्केट साइडवे है। तो मैं अगर यहां पे अभी कोई एंट्री लेके बैठ जाऊं तो मैं बेवकूफ हूं ना। इसलिए भाई साइडवे जब भी मार्केट हो, अब मार्केट यहां से, याद, मार्केट यहां पे बंद ही नहीं रह सकती, 4 दिन और रहेगी, 5 दिन, या मार्केट ऊपर निकलेगी या मार्केट नीचे निकलेगी, तो आपने मार्केट के ब्रेकआउट का वेट करना है। ठीक है, जैसे मैंने आपको ट्रेंड लाइन पे बताया है कि ट्रेंड लाइन पे आप दो किस्म की ट्रेडिंग कर सकते हैं, या तो मार्केट आपकी ट्रेंड लाइन को टच करे और रिवर्स हो तो आपको एंट्री मिलेगी, या मार्केट आपकी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करे और कोई आपको सिग्नल दे साथ के, भाई मैंने ब्रेक किया और मैं ये सिग्नल दे रही हूं, तो आप तब एंट्री ले सकते हैं। दोस्तों इस चीज को दोस्तों मैंने पहले आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस पढ़ाया, अभी ट्रेंड लाइन पढ़ाई, आपने इसके ऊपर मुझे कम से कम पांच पांच चार्ट के ऊपर ये दोनों चीजें ड्रा करके अलग अलग बतानी है। मैंने पहले भी कहा है और मुझे एक दो दोस्तों के अलावा किसी ने भी जो है ना अभी तक ड्रा करके नहीं बताया। दोस्तों आप, मैं आपको सिखाना चाहता हूँ और एक कामयाब ट्रेडर बनाना चाहता हूँ, तो इसके लिए आप मेहरबानी करेंगे, आप अपना होमवर्क लाजमी करेंगे, आपने अपने कम से कम पांच पांच चार्ट के ऊपर सपोर्ट और रेजिस्टेंस, ट्रेंड लाइन ड्रा करके, उनके पॉइंट ड्रा करके मुझे फेसबुक के ग्रुप में शेयर करना है, और अपने, ताकि आपके बाकी दोस्त भी देख सकें। आपके उसमें गलतियां होंगी, मैं कोशिश करूंगा गलतियां आपकी दुरुस्त कराऊं। पहली बार कोई भी परफेक्ट नहीं होता, लेकिन आपने लाजमी लाजमी जो है ना ये काम करना है, ये काम कल आपका फिलफुल होना चाहिए, मैं इसको देखना चाहता हूँ। तो आज की क्लास में इतना ही, क्योंकि अगर मैं आपको आगे मजीद अभी पढ़ाऊं या ज्यादा, मैं नहीं चाहता यकदम पढ़ाना, ताकि आप जो अपने पॉइंट्स बनाना चाहते हैं, जो नोट बनाना चाहते हैं, वो आप टाइम टू टाइम साथ क्रिएट करें, भाई अपनी नोटबुक बनाएं। ये जब आपका कोर्स कंप्लीट होगा तो इनशाला जब आप अपनी वो नोटबुक देखेंगे ना, अपने ABCD पॉइंट देखेंगे, तो फिर आप कहेंगे कि भाई वाकई मुझे अभी कोई ट्रेड मिल रही है नहीं मिल रही। तो जब तक आप ये इस पूरी चीज को ऐसे गप्पल गुस बना जाएंगे ना, भाई ठीक है ये ट्रेंड लाइन है, ये स्पोर्ट रेस में, ये फलाइन चीज है, बस ठीक है ठोक दो ट्रेड, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। भाई अपने नोट्स बार बार कह रहा हूँ लाजमी बनाए। आज की क्लास में इतना ही, तो दोस्तों